हरे कृष्ण श्रीमद्भगवद्गीता अध्याय न श्लोक एक श्रीभगवानुवाच इदं तु ते गुह्यतमं प्रवक्ष्याम्यनुसूयवे ज्ञानं विज्ञानसहितं यज्ञात्वा मोक्ष्यसे अशुभात् अर्थात् ने कहा हे अर्जुन चूंकि तुम मुझसे कभी ईर्ष्या नहीं करते इसीलिए मैं तुम्हें यह परम गुह्य ज्ञान तथा अनुभूति बतलाऊंगा, जिसे जानकर तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे